मशीनों के अंदर काम करने के लिए कंस्ट्रक्शन साइट पर एक बड़ा गुब्बारा फुलाया जाता है। जब वे धूल उड़ाते हैं तो गुब्बारा उसे आस पड़ोस में फैलने से रोकता है, साथ ही शोर को भी कम रखता है। और बड़े पंखे ताजी हवा अंदर खींचते हैं, जिससे मजदूरों को ठंडक मिलती है। ये 15 मंजिला ऊंचा है, जो 3 फुटबॉल मैदान जितनी जगह घेरता है, जिससे खराब मौसम में भी काम जारी रह पाता है। और जब बिल्डिंग बन जाएगी तो गुब्बारे को हटा दिया जाएगा, जिससे एक बिल्कुल नई बिल्डिंग दिखेगी।